एक गांव में लीलावती नाम की एक औरत रहती थी। लीलावती के पास एक बकरी थी। वह जब भी उसे चराने जाती तो किसी न किसी के खेत में चरने के लिए छोड़ देती थी। एक दिन लीलावती ने गांव के ही पंडित दीनदयाल जी के खेत में अपने बकरी छोड़ दी। जब पंडित जी को पता चला कि लीलावती की बकरी उनका खेत चर गई है तो उन्हें बहुत गुस्सा आया। फिर पंडित जी ने लीलावती को डांटा, पर लीलावती ने कहा, पंडित जी, मेरे पास बकरी को बांधने के लिए रस्सी नहीं है, मैं क्या करूं? पंडित जी ने लीलावती को बकरी बांधने के लिए रस्सी दे दी, परंतु 2-3 दिन बाद फिर वही हुआ। लीलावती की बकरी फिर से पंडित जी के खेत चर गई। इस बार पंडित जी ने पंचायत बुलाई और उन्होंने कहा, लीलावती की बकरी बार बार मेरी फसल खाकर मेरा नुकसान कर रही है। मैंने लीलावती के कहने पर उसे बकरी बांधने के लिए रस्सी भी दे दी थी, फिर भी वह अपनी बकरी नहीं बांधती है। इतना सुनते ही लीलावती चटक कर बोली, वो सड़ी हुई रस्सी थी, वो तो अगले दिन ही टूट गई थी। मेरी बकरी 24 घंटे तो खूंटी से नहीं बांध रह सकती है ना। पंडित जी, अपने खेत की स्वयं रखवाली करें। इतना कहकर लीलावती ने बकरी बांधने से साफ साफ इनकार कर दिया। पंचायत ने भी फैसला सुनाकर कहा, पंडित दीनदयाल जी, आप अपना खेत की रखवाली आप स्वयं करें। पंडित जी निराश होकर घर लौट आए। उधर फसलों में कीड़ों का प्रकोप चल रहा था, जिसके कारण फसलें खराब हो रही थी। पंडित जी ने अपनी फसल में मात्रा से अधिक कीटनाशक दवाओं का छिड़काव करा दिया। लीलावती की बकरी ने इस बार पंडित जी की फसल खाई तो वह बीमार रहने लगी। लीलावती ने उसे ठीक करने के लिए डॉक्टरों को दिखाया और महीने भर दवा खिलाई। बकरी के इलाज में लीलावती के हजारों रुपए खर्च हो गया, किंतु बकरी ठीक नहीं हुई और एक दिन भगवान को प्यारी हो गई। अब इस बार लीलावती ने पंचायत बुलाई तो पंडित दीनदयाल जी ने भी कह दिया, मैंने तो अपने फसल की रखवाली की, लेकिन लीलावती ने बकरी की रखवाली नहीं की, जिसके कारण वह मर गई। पंचायत ने पंडित दीनदयाल जी को निर्दोष करार दे दिया और लीलावती सिर पटक कर रह गई। इसीलिए कहते हैं, जैसा करनी वैसा भरनी। हम दूसरों के साथ जो करते हैं वैसा भी एक दिन हमारे साथ होता है। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।